मेरे पास ये गाड़ी है महिंद्रा की एक्सयूवी 300। इसमें बहुत बड़ी कंसर्न ये है कि जब भी हम इसका एसी ऑन करते हैं तो इसमें घर घर जैसी आवाज़ आती है। ये गाड़ी हमारे पास पहले भी आई थी और 1 महीने बाद एसी कंप्रेसर चेंज करने के बावजूद भी ये कंसर्न दोबारा आई है। एक बार आप ऑन इसकी करो। आवाज़ सुन लो। तो अभी इसमें हम डालेंगे नया कंप्रेसर और दोबारा चेक करेंगे क्या कंडीशन है गाड़ी की। उसके बाद हम इसमें चेक करते हैं, फिर उसके बाद डालेंगे इसमें ऑटो टेंशनर। आवाज़ फिर भी नहीं जाती तो हम आपको अगली अपडेट देते हैं।